गणेशोत्सव के दौरान फिर से सक्रिय हुए मानसून ने गणेशोत्सव का मजा किरकिरा कर दिया है, क्योंकि मंगलवार बुधवार की मूसलाधार बारिश ने हर तरफ पानी ही पानी कर दिया है। यहां तक कि लोगों के घरों में पानी भर जाने से लोग भयभीत हुए हैं। मानसून ने शुरुआती दौर में ऐसा कहर बरसाया कि सातारा, सांगली और कोल्हापुर सहित कोंकण में भी हाहाकार मच गया था। कई गांव पानी में डूब गए तो कई लोगों की मृत्यु हुई। इस बारिश में लोगों के जानमाल का भी काफी नुकसान हुआ। हालांकि बाढ़ पीड़ितों की सहायता के लिए राज्य के हर कोने से हजारों हाथ आगे आए और बाढ़ पीड़ितों के आंसू पोंछने का प्रयास किया गया। प्रकृति का यह घाव धीरे धीरे भर ही रहा था कि गणेशोत्सव में मानसून फिर से सक्रिय हुआ और मंगलवार बुधवार को ऐसा बरसा कि कई सड़कें पानी में चली गई और उन गांवों से संपर्क टूट गया। हर तरफ जल जमावड़ा देखने को मिला, जिससे लोग भयभीत दिखाई दिए। पनवेल में भी इस बारिश का असर देखने को मिला। पनवेल की सड़कें भी पानी से लबालब हुई थी, जिसका जायजा हमारे प्रतिनिधि किरण पाटिल ने लिया। कुल मिला के गणेशोत्सव में बरसने वाली धुआंधार बारिश ने गणेशोत्सव का मजा किरकिरा किया, ऐसा कहा जाए तो गलत न होगा। वीडियो एडिटर संजय फड़के के साथ कर्नाला टीवी के लिए हरीश मोकल की रिपोर्ट।